जय हिंद। भारत माता की जय। सच्चाई और जनता की आवाज़ हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं यूट्यूब चैनल के माध्यमों से। आप सभी लोग को मेरा प्रणाम। आप लोग चैनल को ज़रूर आगे बढ़ाएं, इतना मैं आप लोगों से विनती करते हैं। हम कुछ मुद्दे आप लोगों तक, देश हित के जो ज़रूरी मुद्दे हैं, जो देश कंगाल कैसे हुआ। जब देश में राष्ट्रीय पैसा था तब भारत के प्रधानमंत्री जी ने कह रहे थे 15-15 लाख रुपया देंगे। जब देश में राष्ट्रीय पैसा था तब, जब 5 साल उनको सत्ता मिला तो उन्होंने विदेशी दौरा किया, देश को बिल्कुल कंगाल कर दिया, बिल्कुल कंगाल कर दिया। और विदेश दौरे से जब फुर्सत मिले तब उन्होंने राजनीतिक में ध्यान दिए। और उसके बाद मध्य प्रदेश नहीं, महाराष्ट्र में उन्होंने पहली बार सरकार बनाया। रातों रात सारे संविधान की धज्जियां उड़ाते हुए उन्होंने सरकार बनाया। और फिर विपक्ष के दबाव के कारण वो सरकार इन्हें गिराने पड़ गए और फिर वहाँ कांग्रेस की सरकार बनी। इसी तरह कुछ देश की और भी हालात हैं जो हम आपको बताएंगे। इन्होंने 6 साल की तो सरकार बनाई, लेकिन इन्होंने विदेश घूमना ज़्यादा पसंद किए, क्योंकि कभी ज़िंदगी भर में घूमे नहीं थे। पहली बार घूमने का मौका मिला। क्यों नहीं मिलेगा साहब? 130 करोड़ जनताओं का टैक्स का पैसा आपको दिख गया तो आपको तो मज़ा आएगा। 130 करोड़ जनताओं का टैक्स का पैसा कितना अरबों की खरबों की माल है, वो खर्चा कहाँ किया जाए? तो आप गरीबों पे थोड़ी ना करेंगे, आप शिक्षा बजट पे थोड़ी ना करेंगे, आप स्वास्थ्य बजट पे थोड़ी ना करोगे। इन्होंने विदेशी दौरा किया। उनके बाद जो पैसे बचे देश में उनको इन्होंने संसद विधायक खरीद लिया। उसके बाद जब देश कंगाल हो गया, तब इन्होंने क्या किया? लॉकडाउन लगाया। जब इनके पास पूरी तरह ये विफल हो गए, तब इन्होंने लॉकडाउन लगाया ताकि देश की सुचारू रूप से चलाने के लिए इनके पास पैसे की कमी आ गई। वास्तविक है भाई, जब हम विदेश घूमेंगे, संसद विधायक खरीदेंगे, तो हमारे जो राष्ट्रीय खजाना है उसमें कमी का तो अभाव जरूर हो जाएगा, और वो खाली हो गया। यही हाल चल रहा है देश में। लेकिन लोगों को क्या दिखा रहा है? कभी राम मंदिर दिखाया जा रहा है, कभी धारा 370 दिखाया जा रहा है। महंगाई, बेरोजगारी इनके कंट्रोल में नहीं आ रहे हैं, इनसे देश संभाला नहीं जा रहा है। लेकिन फिर भी अपने भाजपा के राष्ट्रपति बना के ये आज कुर्सी पे चिपके हुए हैं। ये बात नहीं, हम नहीं कह रहे हैं। आप 130 करोड़ जनता की जो वास्तविक गांव की सच्चाई है वो जाइए। और आपको क्या पत्रकार बनने का शौक़ है? पत्रकारिता तो हम दिखाएंगे आपको यूट्यूब चैनल के माध्यमों से। फिर इन्होंने क्या किया? मध्य प्रदेश में सरकार खरीदा और सरकार बनाया। वहाँ कमलनाथ की सरकार गिर गई और शिवराज सिंह की सरकार फिर से वापस आ गई। इन्होंने लगातार 75 दिनों तक भीषण लॉकडाउन लगाए, जिसमें गरीब, किसान, मजदूर भूख के प्यासे तड़प तड़प के अपनी जान तोड़ दी। ये सरकार नहीं है, ये मौतों का सौदागर हैं। और ये मौतों का सौदागर देश को इस कदर लूट रहा है जिस तरह से जनता प्रभावित हो। नेताजी नहीं प्रभावित होते हैं। आप कभी देखिएगा जो नेता के बच्चे कभी प्रभावित हुए हैं। नोटबंदी से क्या फ़ायदा हुआ वो पूरा देश जानता है।
बैंक मैनेजर मालामाल हो गए। एक भी बैंक मैनेजर को इन्होंने गिरफ्तार किया नहीं करेंगे, क्योंकि कानून ही नहीं है। कानून तो वो लाएंगे जिससे आम जनता, 130 करोड़ जनता सड़कों पर हो। ये अपने नुकसान के कानून नहीं लाते हैं जिससे इनको नुकसान हो सके नेताजी को। ये वो कानून लाते हैं जिससे जनता को परेशानी हो और जनता सड़कों पर उतरे। नेताजी को तो कोई प्रभाव ही नहीं है। इनको फ्री का, जनता का टैक्स का पैसा है, पेंशन भत्ता सैलरी इनको महीने में मिल जाता है। इन्हें क्या दिक्कत है? दिक्कत तो उनको है जो 12 घंटा रोजगार करते हैं, जो मजदूरी करते हैं, जो किसानी करते हैं, जो खेतों में काम करते हैं बारिश में, जो मजदूर 12 घंटा तक गुलामी करते हैं, उनको सही टाइम पे सैलरी नहीं मिलते हैं। उनके लिए आज तक कोई कानून आया है? आएगा भी नहीं, क्योंकि जनता मरी हुई है, डरी हुई है, सहमी हुई है डरों के कारण। और यही डरों के कारण वो मतदान देते हैं अरबपति को, खरबपति को, करोड़पति को, जो फिर से उनका शोषण कर सके। तो देश में बदलाव कैसे संभव है? फिलहाल इतना ही कहेंगे। धन्यवाद आप सभी का जो हमारे चैनल को लाइक करें, बेल आइकन बटन दबाएं और इस चैनल को आगे बढ़ाएं ताकि हम आपकी आवाज़ बन के इस 130 करोड़ जनताओं की आवाज़ बन सके। धन्यवाद सभी मित्रों को। आप सभी को मकर संक्रांति की हार्दिक शुभकामनाएं, सभी देशवासियों को। जय हिंद, वंदे मातरम।